आज कुछ नया, आज इसे मारते सिर्फ पिस्टल से, तो पिस्टल ओनली चैलेंज है। देखते हैं पिस्टल से मैं मार पाऊंगा या नहीं इसे। ओनली पिस्टल चैलेंज गाइस। थोड़ा सा हार्ड चैलेंज है ये, थोड़ा पिस्टल का। देखते हैं पिस्टल से मार पाएंगे या नहीं। क्या कभी किसी ने ट्राई किया पिस्टल से मारना इसे? एकदम इजी मार दिया गाइस, एकदम इजी मार दिया मैंने पिस्टल से। तो आपको कैसा लगा? आपको अच्छा लगा तो जल्दी से लाइक करो सब लोग, और अगर आप भी ट्राई करना चाहते हो तो आप भी कर सकते हो यार, बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा इसमें। चलो गाइस मिलते हैं बाद में नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस, हैव अ नाइस डे।